अच्छा जी, ये हम सारे दोस्त यहाँ पे इकट्ठे हैं और हम सबका ख्याल है कि जो हमारे बिल्डोज़र भाई ड्राइवर हैं ये रिटायर होने वाले हैं और सीडीए के मुलाजिम हैं और इनका अपना प्लाट है यहाँ पर। ये आप देख सकते हैं जी, जिस एग्रेसिव के साथ और जिस खूबसूरती के साथ वो ये इलाका फतह कर रहे हैं। यही बुलडोजर जो है कब्जा किया गया था और इसके ये आगे से शीशा भी तोड़ दिया गया है। और ये सारा कुछ जो है ये एक आपको बड़ा कैटेगोरिकली बता रहे हैं। बड़ा जी प्यारा वक्त है, हम सब यहाँ पर जमा हैं और मैं तो उस वक्त अब फोरसी कर रहा हूँ कि जब ये हमारे इतने बड़ी तादाद के मेहमान जो हैं, जब ये सेक्टर डेवलप हो जाएगा और हम बकरा ईद और बकरा ईद के ऊपर इज्तिमाई कुर्बानियाँ किया करेंगे, कितना प्यारा वक्त होगा। हम सब गमी खुशी में शरीक हुआ करेंगे और ये यहाँ पे हमारे इंशाल्लाह प्यारे प्यारे घर होंगे, हमारी मार्केटें होंगी, रोडें होंगी, बच्चों के स्कूल होंगे, पार्क्स होंगे। और ये वीडियो जो बन रही है ये इंशाल्लाह एक यादगार होगी। हमारे जो वो हैं वो इंशाल्लाह वो दिखाएंगे इसके। और ये देखें जी, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये शीशे इनके, ये देखिए जी, ये सरकारी, हाँ ये इस वैन का मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ज़ूम कर हाँ ये इसका शीशा भी टूटा हुआ है। बता रहे थे बार ना, हाँ, कि जो वो उन्होंने अपने कब्जे में कर रहे थे और सारा कुछ कर रहे थे। तो ये सारी सूरत हाल है जी। जज़ाकल्लाह। था कि जी वो उन्होंने जो अपने कब्जे में ले ली थी और उसके ये शीशे वगैरह तोड़ दिए हैं। ये जो मशीन है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की सीडीए की जो मशीन है, ये जो यहाँ के काबिज़ीन थे उन्होंने इनके शीशे तोड़ दिए हैं। देखें बुरी तरीके से इसको डैमेज किया हुआ है, लेकिन फिर भी ये खान साहब जो है माशाल्लाह ये काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और ये काम अपना कार्रवाई कर रहे हैं। तो ये हालात है जी। ये देखें जी, आपको नज़र आ रहा होगा, बाकी छोटे मोटे जो रह गए थे ये भी तोड़े हैं। और इन हजरात को जो है मार भी पड़ी थी। ये मैं अगर आप मेरा कैमरा अगर आपको दिखा सके, ये जो हजरत है इन्होंने यहाँ पे इन हजरत को जो है मार भी पड़ी थी, इन्होंने मारा भी था कि चलो निकल यहाँ से। ये वो यार असल में इसको मार बहुत पड़ी है यार, मारा बहुत था इस बंदे को मारा था। ये आप देख सकते हैं कि जी ये कितने गुस्से के अंदर ये अपने वो मशीन चला रहा है, क्योंकि ये सरकारी मुलाजिम है, इसको तो मार नहीं पड़ती थी जी। इसको इन्होंने बहुत मारा था इस बंदे को। तो अब वो जिस तरह चला रहा है तो वो आप देख सकते हैं, देख रहे हैं। बहुत इसको मार पड़ी थी बेचारे को।